الحمد لله العلي العظيم اعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمتقين والنار للعاصين الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين مولانا وسيدنا القاسم محمد اہل بیت طیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین وقتلتہم وغاصب حقوقہم ومنکر فضائلہم من یومنا ھذا الی یوم الدین اما بعد فقد قال اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم من ماتا لہ بے آل محمد ان ماتا شہیدہ صلوات بھیج محمد والے ہوں حضرت سلسلہ کلام ذہن عالی میں ہوگا کہ محبت موت اور شہادت کل جو آپ کی خدمت میں ہم نے اس پہ گفتگو کی ہے کہ محبت ایک کرنٹ کی طرح ہے جو بڑی بڑی فیکٹریوں کو چلاتا ہے بڑی بڑی میلوں کو چلاتا ہے اسی طریقے سے محبت پوری کائنات کے نظام کو چلا رہی ہے ہر ایک کے پیچھے محبت کار فرما ہے کہیں اولاد کی محبت ہے کہیں ذات کی محبت ہے کہیں وطن کی محبت ہے کہیں اللہ کی محبت ہے کہیں رسول اللہ کی محبت ہے کہیں اہل بیت کی محبت ہے تو محبت دیکھیے ہم دو جہان میں رہتے ہیں ایک جہان کا نام ہے جہان محبت اور ایک جہان کا نام ہے جہان عقل جہان محبت اور جہان عقل جہان محبت میں جن چیزوں کی بڑی قیمت ہوتی ہے جہان عقل میں اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی اور جہان عقل میں جس کی قیمت ہوتی ہے جہان محبت میں اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی دیکھیے یہ فلسفہ کو سمجھیے گا آپ جو چیزیں محبت کی دنیا میں ہوتی ہیں وہ عقل کی دنیا میں بیکار ہو جاتی ہیں مگر جو عقل کی دنیا میں ہیں وہ جہان محبت میں کچھ بھی نہیں رہتی ایک جائیداد ایک پراپرٹی ایک مکان بینک بیلنس یہ جہان عقل میں اس کا کتنا بڑا رول ہے بڑی چیز مانی جاتی ہے مگر جب یہی چیزیں جہان محبت میں آتی ہیں تو ایک ہلکے سے تبسم پر سلطنت برطانیہ قربان ہو جاتی ہے صلوات پڑھنے والے محمد والے محمد پر سلطنت برطانیہ قربان ملکہ برطانیہ کے ایک چچا تھے میں نے کل کہا ہے کہ یہ محبت جو ادھر والی ہے وہ ملاوٹ والی محبت ہے اس کی قیمت کم ہے ادھر والی جو محبت ہے اس میں ملاوٹ نہیں ہے اس کی قیمت زیادہ ہے یاد ہے بات تو ملکہ برطانیہ کے چچا سے جب برطانیہ کی حکومت چل نہ پائی تو وہ اپنے چھوٹے بھائی کو دے کر امریکہ چلے گئے تھے کہا کہ تم ہی اسی کو سنبھالو ہمارے بس کی نہیں ہے نا برطانیہ اتنی بڑی سلطنت تھی کہ جہاں سورج ڈوبتا نہیں تھا اور دنیا سورج ڈوبتا نہیں تھا میاں ایک ایک کھیت کے اوپر لاٹھیاں چل جاتی ہیں وہ پورا ملک دے کے چلے گئے کیا کہہ رہا ہوں بھائی ہے وہ پورا ملک دے کے چلے گئے کہ آپ چلے جائیے تو جب دنیا کی ملاوٹ والی محبت اور ہلکی اور پست محبت پر حکومت برطانیہ تل سکتی ہے تو علی کی پاک محبت پر جنت کیوں نہیں تل سکتی ہے
मोहब्बत अली है ये, इसमें मिलावट नहीं है, ये खालिस मोहब्बत है, इसकी कीमत बहुत ज़्यादा है चूँकि ये उधर वाली मोहब्बत है। आगे बढ़िए, मैं कैसे समझाऊँ छोटे भाइयों को कि मोहब्बत क्या चीज़ है। देखिए, एक होता है इल्म, एक होता है फन। इल्म हमेशा पढ़ने से आता है, फन हमेशा सीखने से आता है। नहीं सीखोगे फन नहीं आएगा, नहीं पढ़ोगे इल्म नहीं आएगा। गौर है, तवज्जो दे रहे हैं आप? तो इल्म हमेशा पढ़ने से आता है और फन हमेशा सीखने से आता है। मोहब्बत ना इल्म है ना फन है, ना पढ़ने से आती है ना सीखने से आती है। क्या कह रहा हूँ भाई, मोहब्बत देख रहे हैं आप, ना इल्म है और ना फन है। ऐसा नहीं कि बाकायदा इसकी किताबों पैठ के पढ़ाया जाए कि देखो पढ़ लो इसे मोहब्बत कहते हैं, और ना ये कोई फ़न है कि जो सिखाया जाए कि जब तक फ़न नहीं आएगा आपको मोहब्बत नहीं हो सकती। ना इल्म है ना फन है, तो ये मोहब्बत है क्या? देखिए, किसी के बाप ने अगर अपने बेटे की शादी की हो और कुछ दिन के बाद में उसके घर में खुशी आने वाली हो, तो किसी बाप को आपने देखा ही अपने बेटे से ये कहते हुए कि बेटा देखो तुम्हारे घर में अब औलाद पैदा होने वाली है, तुम मेरे पास 5-10 मिनट के लिए बैठ तो जाओ, मैं तुम्हें समझा तो दूं कि औलाद की मोहब्बत क्या होती है। कि किसी माँ ने अपनी बेटी से कहा है कि बेटी अब तुम माँ बनने वाली हो, देखो मैं तुम्हें बता दूं कि देखो माँ की ममता क्या होती है, मोहब्बत क्या होती है। इसका मतलब क्या हुआ? किसी बाप ने कहा आज तक? कोई अब बाप अपने बेटे से नहीं कहता कि बेटा सीख लो बैठ जाओ, जब बेटा होगा या बेटी होगी तो ऐसे मोहब्बत होती है और ऐसा मिजाज होता है मोहब्बत का, किसी ने नहीं बताया। लेकिन जब उसके घर में विलादत हो गई तो उसने अपनी औलाद को ऐसे ही चाहा जैसे उसके बाप ने उससे मोहब्बत की थी। क्या कह रहा हूँ भाई? तो इसका मतलब है कि ना इल्म है ना फन है। दुनिया हमसे ये कहती है कि मोहब्बत अहले बैत के हवाले बताओ कि किस किताब में लिखा हुआ कि अहले बैत से मोहब्बत की जाए, और मुस्तनद हवाला होना चाहिए, कोई कुरान की आयत दिखाओ कि जिसके अंदर का, वरना हम नहीं करेंगे। तो अजीजाने गिरामी, अगर डॉक्टर किसी से ये कहे कि तुम्हारे घर में नौमौलूद आने वाला है, विलादत होने वाली है, तो किसी को ये कहते हुए सुना डॉक्टर से कि डॉक्टर साहब कोई अच्छी किताब का हवाला बताइए कि घर में बेटा या बेटी पैदा हो तो उससे मोहब्बत करें, अगर हवाला नहीं दिखाओगे तो हम अपनी औलाद से मोहब्बत नहीं करेंगे। अरे मैं क्या कह रहा हूं भाई, हम अपनी औलाद से मोहब्बत नहीं करेंगे, हवाला दिखाओ। तो इसका मतलब यह है कि मोहब्बत हवाले पूछ के नहीं आती है। ये जो दुनिया कहती है कि अहले बैत से मोहब्बत के हवाले दिखाओ, ये मोहब्बत ना करने के बहाने हैं और कुछ भी नहीं है। सलवात पढ़ें मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मोहब्बत न करने के बहाने, मोहब्बत एक मौजिज़ नुमा ताकत का नाम है। मोहब्बत, समझ रहे हैं आप, मौजिज़ा, समझ रहे हैं, मौजिज़ नुमा ताकत का नाम है जिसका इलाज दुनिया में नसीब न हो उसका इलाज मोहब्बत करती है। क्या कह रहा हूँ, उसका इलाज मोहब्बत करती है। और आप बोलेंगे हमें पुरानी से हवाले दूंगा, देखिए, जिसका इलाज दुनिया में न हो उसका इलाज मोहब्बत करती है, क्योंकि मोहब्बत एक मौजिज़ नुमा ताकत का नाम है। अभी बताऊँ मैं आपको कि कैसी है मोहब्बत। किसी का बेटा खो गया, बाप को मोहब्बत बहुत थी बेटे से, इत्तला ये मिली कि बेटा मारा गया। अब बाप बेटे की मोहब्बत में इतना रोया, इतना रोया कि आंखों का नूर चला गया। क्या कह रहा हूं भाई, आंखें सफेद हो गई रोते रोते।
जब आंखें सफेद हो गई, रोशनी चली गई, दिखाई नहीं देने लगा, तो कुछ दिनों के बाद उसे ये इत्तला मिली कि आपका साहबजादा जिंदा है। वो आ नहीं सकता अभी, मगर जिंदा है। तो लीजिए एक काम करिए कि ये कुर्ता ले जाइए उसके बेटे का, क्या कह रहा हूँ भाई, है, और उसके बाप की आंखों पे जाके मल दीजिए तो रोशनी आ जाएगी। अगर किसी डॉक्टर से आप जाके ये कहेंगे कि ये बेटे की मोहब्बत में गिरिया कर रहा था और औलाद की मोहब्बत में ये रो रहा था, इसकी आंखों की रोशनी, सलवात पढ़े मिली मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, क्या कह रहा इजाजत है। तो आप डॉक्टर साहब ये कहते हैं कि वो बच्चा तो नहीं आ सकता इसका, यहाँ पर हम उसका कुर्ता मंगाकर इसकी आंखों पे लगाते हैं तो इसकी रोशनी आ जाएगी। डॉक्टर कहेगा ये कैसे हो सकता है, ये तो कोई मेडिकल जो है साइंस में ऐसा कुछ नहीं है, ये तो देखा जाएगा कि इसकी बिनाई क्यों गई है, इसका इलाज चलेगा। इसका मतलब है कि मेडिकल साइंस यहाँ फेल हो चुकी है। अरे मैं क्या कह रहा हूँ भाई, तो जहाँ डॉक्टरी फेल हो जाए उसके आगे मोहब्बत बढ़ती है। डॉक्टरों ने कहा कि ऐसे रोशनी आ नहीं सकती आंखों की जब तक के ट्रीटमेंट ना हो, मगर हमने देखा कि फिराक यूसुफ में याकूब की बिनाई चली गई थी, खाली यूसुफ का कुर्ता आंखों से लगाया था तो रोशनी पलट के आ गई। सलवात हो गए मिलजुल के मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। जहां मैं कोई बात कहने वाला हूं भाई, जहां दुनिया अपने घुटने टेक देती है वो मोहब्बत करती है वहां से कहा, मोहब्बत बड़ी पावर रखती है भाई। आई रोशनी या नहीं आई, कुर्ते से रोशनी आ गई। अब साइंसदान लाख अपने सीना पटकते रहे, माथा पटकते रहे, जो होना था वो तो हो गया, उनके यहाँ तो नहीं है, मगर मोहब्बत की दुनिया में ये सब होता है। कुरान गवाह है इस बात का कि याकूब की बिनाई पलटी। अच्छा ये बताइए कि इंडिया तो अनडेवलप कंट्री है, जो डेवलप कंट्रियां हैं वहाँ कहीं आपने कोई ऐसे अस्पताल के बारे में सुना है कि जहाँ 80 साल का बुढ़ा एडमिट हो और 2 महीने के बाद वो 18 साल का हो के चला आए, है? सुना है किसी भी कंट्री में सुना है? कोई ऐसा अस्पताल नहीं है, मगर मोहब्बत के अस्पताल में इसका भी इलाज है। अरे मैं क्या कह रहा हूँ भाई, है, मोहब्बत के अस्पताल में इसका भी इलाज है। पूरी दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं है कि जिसके अंदर कोई अस्पताल ऐसा बना हो कि जहाँ 80 साल के बड़े मियाँ को एडमिट किया गया हो और उन्होंने 2-3 महीने रखा हो और ग्लूकोज चढ़ाया हो, मेडिकल दी वो जो है उसको टैबलेट्स दी हों, इंजेक्शन दिए हों और मालूम हुआ सब 2 महीने के बाद 18 साल के जवान हो के आ रहे हैं, पोता भी 18 साल का है और दादा भी 18 साल का है और दोनों मिलके जो है मैच खेल रहे हैं। ऐसा देखा है कहीं आपने? ऐसा कहीं नहीं हुआ, लेकिन मोहब्बत में ऐसा हुआ है। अगर दुनिया के अंदर कोई बूढ़ा जवान ना हुआ हो तो मोहब्बत की दुनिया में कोई ज़ईफ़ा जवान हुई है, कुरान इसकी गवाही दे रहा है। क्या कह रहा हूं भाई, अरे जनाबे जुलेखा है, जनाबे जुलेखा जवान हुई कि नहीं हुई? अच्छा ये बताइए कोई ऐसा भी अस्पताल है कि कोई मुर्दे को ले जाके दे दिया हो और वो कहकर ठीक है, घबराओ मत, रोना नहीं, ये मर गए हैं, हम इसका रात रात के अंदर कोई इलाज कर देंगे, सुबह को ये खुद चल के घर आ जाएंगे। दुनिया में ये नहीं हुआ, मगर मोहब्बत में मुर्दे जिंदा हुए हैं। अल्लाह अकबर, मोहब्बत में मुर्दे जिंदा हुए हैं, भूल गए क्या? देखिए जुलेखा खाली बूढ़ी नहीं थी, गुनहगार भी थी। 2-400 जुलेखा पे कुरानी लगे हुए हैं। देखिए बात को समझने की कोशिश कीजिएगा, एक तो ये मरहला है कि एक तो इंसान किसी को आमादा गुनाह करे, मिसाल के तौर पे किसी का दोस्त कोई अल्लाह न करे शराब पीता हो
और वो दोस्त से जिद करे कि तुम भी शराब पियो, और वो अपना दामन बचा के निकल जाए कि कैसी बात कर रहे हो, ये हराम है शरीयत के अंदर, तुम हमें हराम की तरफ दावत दे रहे हो। और जब निकल जाओ वहाँ से तो वो पूरे सरे राह खड़े होके कहे अगर साहब ये इतने बड़े बनते हैं, ये हमारे साथ जग भर भर के पी के आए हैं अंदर। क्या कह रहा हूँ, एक तो आमादे गुनाह किया करना चाहा, एक तो ये गुनाह, दूसरे ये कि जब वो दामन बचा के निकल गया तो उस पर इल्जाम लगाया। तो जुलेखा ने पहले यूसुफ को आमादे गुनाह करना चाहा, और जब इस्मत बचा के ले गए जनाबे यूसुफ, मैं क्या कह रहा हूँ भाई है, तो इसने इल्जाम लगाया कि देखो ऐसे ऐसे बात है। तो दो चार्ज तो जुलेखा पे कुरान ही लगे हुए थे, तो बूढ़ी भी थी और गुनहगार भी थी, मगर जब जवानी पलटी तो गुनाह भी माफ हो गए। क्या कह रहा हूं, तो जब यूसुफ की मोहब्बत में जुलेखा के गुनाह माफ होकर जवानी पलट सकती है, तो अली की मोहब्बत में क्या मुर्दे जिंदा नहीं हो सकते? अली ने जिंदा किए हैं मुर्दे, बिल्कुल जिंदा किए हैं। देखिए यूसुफ की मोहब्बत और अली की मोहब्बत क्या है, यूसुफ की मोहब्बत और है, अली की मोहब्बत और है। अली की मोहब्बत में और यूसुफ की मोहब्बत में वजन दिखाऊं, मैं आपको तोल के दिखाऊं कि कितना वजन है, कितना वजन है दोनों की मोहब्बत में। यूसुफ की मोहब्बत और है, अली की मोहब्बत और है। पूरी दुनिया के अंदर बना में जिहाद जो ये फसाद हो रहा है, ये जहन के अंदर रखिएगा तभी जुमला समझ में आएगा। ये आईएस बगदादी का ग्रुप, तालिबान, ये सारे जितने भी हैं ये बना में इस्लाम ही तो लड़ते हैं, इन सबको जहन में रखिएगा। और सबसे ज़्यादा टारगेट पे हम लोग हैं इनके, है ना। मौलवी मिले तो मौलवी को मार दो, इंजीनियर मिले तो इंजीनियर को मार दो, डॉक्टर मिले तो डॉक्टर को मार दो, पूरी क्रीम को ख़त्म कर दिया। सरहद पार का वाकया है, कोई ज़्यादा लंबा दूर का नहीं है, आप देख सकते हैं। तो यूसुफ की मोहब्बत और अली की मोहब्बत में आपको तोड़ के दिखा रहा हूँ, मेरी तरफ देखते रहिएगा कि कितनी वजनी है अली की मोहब्बत और यूसुफ की मोहब्बत क्या है। यूसुफ की मोहब्बत वो है कि जिसकी मोहब्बत में खाली उंगलियाँ कटती हैं, यूसुफ की मोहब्बत में खाली उंगलियां कटती हैं, अली की मोहब्बत में गले कटते हैं, है? अली की मोहब्बत में गले कटते हैं। इश्क़ अली है, मोहब्बत कर रहे हो तो मरने के लिए तैयार हो जाओ। ये अलग बात है कि हम हिंदुस्तान के अंदर बैठे हुए हैं, अभी वो कुर्बानियों का दिन नहीं आया, मगर देनी पड़ेगी, एक ना एक दिन आएगा। जो अली से मोहब्बत करता है उसे कुर्बानी देनी पड़ेगी, ये तय बात है। जिस दिन इश्क़ अली दिल में परवान चढ़ा उस दिन ये सोच लेना चाहिए कि हमें जान की बाजी भी देनी पड़ सकती है। अभी पाकिस्तान में हो रहा है, यमन में हो रहा है, बहुत दुनिया के अंदर आग लगी पड़ी है, कुर्बानियां तो हमें भी देनी है। ये हो नहीं सकता कि इश्क़ अली दिल में हो और कुर्बानी ना दी जाए, बिल्कुल कुर्बानी, क्योंकि आले मोहम्मद की मोहब्बत कुर्बानियां मांगती है, तभी तो रंग आता है इस मोहब्बत के ऊपर। अल्लाह अकबर, बहुत सुकून की ज़िंदगी है हिंदुस्तान में गुजार रहे हैं। अभी जाने गिरामी शीयत के लिए दुनिया तंग होती चली जा रही है, तंग होती चली जा रही। सलाम हो पाकिस्तान की उन माओं के ऊपर कि जो बच्चों को मदीसों में भेजती हैं तो ये कह के भेजती हैं बच्चा जाओ खुदा हाफिज़ नासिर, ज़िंदगी रही तो मुलाकात हो। मैंने 5 साल कराची मशरा पढ़ा है, मैंने हालात देखे हैं वहाँ के। यहाँ गोली चल जाए तो इंसान अंदर भागता है, वहाँ गोली चलती है तो बाहर भागता है। ये जज्बाए शहादत है उनके अंदर, उनकी मजलूमी ने उनको इतना ज़बरदस्त जज्बा दे दिया कि वो शहादत पे आमादा है, शहादत पे आमादा। कराची में एक जगह है मलीर, एक लड़के को जो है टारगेट किलिंग की थी उसने, वहाँ पर शिया लड़के को, मैं था वहाँ पर बिल्कुल वहीं, बिल्कुल जहाँ उसके जनाजा आया था वहीं खड़ा होता, तो उसे मारा था उसको, और इतना ज़बरदस्त तरीके से मारते हैं कि आदमी बच नहीं सकता, एकदम नहीं मारते, महीनों की प्लानिंग होती है,
कब जाता है, कब निकलता है, कैसे निकलता है, किस वक्त में किससे मिलता है, वो सब उनके पास पूरा सब कुछ होता है। इस तरीके से मारते हैं वो। और जब उसको मारा, जब उसकी मैयत आई तो लोग रो तो रहे थे, मगर नौजवान मेरे बराबर में खड़े हुए थे, एक लड़के ने कहा और मेरे कानों में जुमला आया कि परवरदिगार ये शहादत मुझे क्यों ना मिल गई। ये जज्बा है पाकिस्तान के शियों का, अल्लाह सलामत रखे उनको। हर दुआ के अंदर शियों के लिए बिलखसूस इन लोगों के लिए दुआ करनी चाहिए। मैं हैरत में पड़ गया, क्या जज्बा है कि ये शहादत मुझे क्यों ना मिली। जिस मस्जिद में बम फटता है, अगली बार जुमा को सबसे ज्यादा वहीं आके लोग बैठते हैं कि मारो कितना मारो। इसे इश्क कहते हैं। ये अलग बात है कि पीछे हटेंगे वो तो समंदर है, आगे हटेंगे तो इंडिया का बॉर्डर है, इंडिया उन्हें कबूल नहीं करेगा, उन्हें मरना ही मरना है। पाकिस्तान के कराची घर कोई ऐसा नहीं है कि जिसके अंदर कोई नहीं मरा हो, हर घर में कोई ना कोई मरा है। कुर्बानियाँ दी हैं वहाँ के शियों ने। क्यों कुर्बानी दी है? इश्क़े अहले बैत ने कुर्बानी दी। लाखों नौजवान मारे गए, लाखों अफराद मारे गए। अज़ीज़ाने गिरामी, हिंदुस्तान जैसा होता तो घर से भी ना निकलते। मैं बिल्कुल सोलियाना तोल के बात कहता हूँ, क्योंकि मैं तो देखता हूँ ना हालात। मौला होते हम होते तो ये करते, मौला हम होते तो ये करते, कुछ भी ना करते भाई, कुछ भी नहीं करते, छोड़ के और भाग जाते मौला। इससे तो अच्छा है कि ना हुए, कम से कम अब जन्नत तो मिल जाएगी। दिल पे हाथ रख के बताइए, तीन दिन की भूख और प्यास हो, एक आयतुल्ला थे कि जिन्होंने ये रोते थे ये कह के मौला के मैं ना हुआ करबला, मैं आप पे जान कुर्बान करता, मैं मौला मैं ना हुआ मैं आप पे जान कुर्बान करता, बहुत रोते थे वो। एक दिन ख्वाब में रोजे आशूरा दिखाया गया, इमाम ने उनसे कहा कि देखो मैं नमाज पढ़ना चाहता हूँ, तीरों की बारिश हो रही है। बहरहाल इमाम ने कहा कि मैं नमाज पढ़ना चाहता हूँ, तुम तीर रोको। अब जैसे इमाम ने कहा तकबीरतुल अहराम कही अल्लाह अकबर, उधर से तीर चला। अब जैसे ये तीर चला तो ये नीचे बैठ गए, इमाम की पेशानी पे तीर लगा। इमाम ने कहा कि देखो हम तुम्हें ये कहने का सवाब ज़रूर देते हैं, मगर तुम वो नहीं कर सकते, ये तो मेरे अंसार ही थे कि जो करबला ही के लिए पैदा हुए थे। इसलिए थोड़ी मैंने कहा कि नाना जैसे सहाबी मुझे मिले किसी और को ना मिले। अल्लाह अकबर। अज़ीज़ाने गिरामी, इश्क़े हुसैनी का कुछ मुतालबा है हमसे, मोहब्बत के कुछ तकाजे होते हैं। ये थोड़ी होता है कि हम उनसे मोहब्बत करते भी हैं और अपनी मनमानी कर रहे हैं, उनसे मोहब्बत भी करते हैं, गाने भी सुन रहे हैं उनसे मोहब्बत भी कर रहे हैं, नमाजें भी छोड़ रहे हैं उनसे मोहब्बत भी करते हैं, रोजे भी नहीं रख रहे उनसे मोहब्बत भी करते हैं, मोमिनीन की तौहीन हो रही कर रहे हैं उनसे मोहब्बत भी करते हैं, सारी खुराफातें हो रही हैं, क्या क्या नहीं हो रहा है, सब कुछ हो रहा है। दिलों के राज अगर आश्कार हो जाए, कबाए दामन दिल तार तार हो जाए। अजीज आने गिरामी, ये बड़ा खतरनाक दौर है जिस दौर से तुम जिंदगी गुजार के निकल रहे हो। कदम कदम थूक के रखने की जरूरत है कि नहीं चलेगा। जिससे मोहब्बत होती है उसके कुछ तकाजे भी होते हैं, खाली मोहब्बत कर लो वो कुछ बोले तो उसको अपनाओ नहीं, वो कुछ कहे तो उसकी मानो नहीं, कैसे हो सकता है ये। कमाल ये नहीं है कि हम हुसैन से मोहब्बत करते हैं, कमाल ये है कि हुसैन भी पलट के कहे कि हाँ हम भी तुझसे मोहब्बत करते हैं। एक तरफा मोहब्बत का कोई वजूद नहीं होता, किए जाइए एक तरफा मोहब्बत क्या होती है, कुछ भी नहीं होती है, मरे जाइए आप। जब से उधर से ताईद ना हो कि हम भी तुमसे मोहब्बत करते हैं। अल्लाह अकबर। अंसार हुसैनी रवायत के जुमले ये हैं कि हुसैन नमाज ज़हर पढ़ना चाहते थे, तीरों की बारिश है, जनाब सईद और जनाब ज़ुहैर इब्ने क़ैन आगे बढ़े ताकि मौला
मौला नमाज पढ़नी है आपको। कहा कि कैसे पढ़ेंगे, तीरों की बारिश हो रही है। कहा कि मौला आज जमात की थोड़ी सी तरतीब बदले देते हैं, अब तक इमाम आगे होता था और जो है मामून पीछे होते थे, मौला आज हम आगे होते हैं, आप पीछे हो जाइए। एक मरतबा जब सफ लगने लगी तो नमाज पढ़ाई जाने लगी, रवायत के जुमले ये हैं कि उधर से तीरों की बारिश होना शुरू हुई, कोई तीर शहीद ने अपने सीने पर लिया, कोई तीर जहर ने अपने सीने पे लिया। अल्लाह अल्लाह, जब ये मंजिल आगे बढ़ती रही, तीरों की बारिश रुकनी चाहती है। एक मर्तबा इमाम ने कहा अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, इधर से सईद और ज़ुहैर ने कहा अस्सलामु अलैका या अब्दुल्लाह, उधर इमाम खड़े हुए, इधर सईद और ज़ुहैर जमीन पे गिर गए। मौला ने जानू पे सर रख के कहा काके साथियों खैरियत तो है, काके मौला के हक पे नुसरत अदा हो गया। इमाम ने कहा मेरे जानी सारो, तुम पे मेरी जान कुर्बान हो जाए, इससे ज्यादा और क्या हक के नुसरत अदा करोगे। अल्लाह अल्लाह, मंजिल आगे बढ़ रही है, इंशाल्लाह आराम में आंसू होना चाहिए। रिवायतें बताती ये हैं कि जिस वक्त सईद और ज़ुहैर नमाज पढ़ा चुके और सईद और ज़ुहैर ने दम तोड़ दिया, रिवायत का वो भी वक्त आया कि सब सैयदा का लाल मैदान करबला में यक्को तनहा रह गए। नमाज असर का वक्त आया, एक मरतबा हुसैन सईद और ज़ुहैर के लाशे पे गए होंगे, कहा होगा ऐ ज़हीर उठो, ऐ ज़हीर उठो, तुम्हारा मौला नमाज पढ़ना चाहता है। हाय अब्बास भी ना रहे, अली अकबर भी चले गए, तुम्हारा मौला नमाज पढ़ना चाहता है। हाय मुझे दरिंदों में अकेला छोड़ दिया, मुझसे पहले जन्नत की राहें ले ली। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़न में कज़ाई व तस्लीम अल्लाह। मातम है।